बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ला ज़ुकाम का रूहानी इलाज। सूरह फातिहा 3 बार अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर 3 रोज़ तक रोज़ाना मरीज़ पर दम कीजिए। इंशाअल्लाह नज़ला ज़ुकाम से निजात हासिल होगी। नोट: हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाजमी पढ़ें। जज़ाकल्लाहु खैरा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। शुक्रिया।